ઉપરથી પડ્યું અહીં પીછે ચલતા તો બહુ બધા પડે છે ને અહીં તો આવી ગયો કેવું પડ્યું છે ઉપરથી અહીંથી બધું ટીપી ટીપી આપવાનું हेलीपैड हेलीकॉप्टर उड़ेगा કેવું લાગ્યું તમને મસ્ત स्वर्ग की नगरी केदारनाथ हेलीपैड जय केदार तुम कहीं आए थी क्या हम बोले कहीं आए तो केदार तुम कहीं आए तो जय बोले जय केदारनाथ स्वर्ग की नगरी ठंडी बहुत जोरदार है रात शुरू થઈ ગયા છે પાછળ બરફ કુદરતી સૌંદર્ય નિહાળી રહ્યું છે તમને ठंडी के कारण अपनी बच्ची और दीदी को नहीं लाए भैया। अरे यार बहुत गलत काम कर दिया। नहीं हम वही तो सिर्फ ठंडी के कारण इतनी बड़ी है भैया की लड़की एकदम से ठंडी के कारण नहीं लाए। गुजरात से आया हूँ ड्राइविंग गाड़ी
गाड़ी से हम लोग गोरखपुर से आए हैं, यूपी से। यूपी से। मैं तो गुजरात से आया हूँ। फिर भी आपका लंबा पड़ गया। 1500 टच कर दिया। हर हर महादेव। કશું વાંધો નહીં. અહીંયા જ કંઈક રૂમ છે અંદર. ले ले रहा हूँ फिर भी। હું નહીં દેખાતી. क्या करना? थोड़ा सा खाके क्या? ये रहा बाबू। मेन दर्शन बाबा भोलेनाथ में। मंदिर बंद है। 5 વાગે ખુલશે. 5 वागे खुल से। हर हर महादेव। वीडियो चालू। हर हर महादेव। प्रथम कर। પપ્પા જજો. પ્રથમ પૂર્ણા કરી. ओके डन। હજી કર. हाँ? केदारनाथ धाम प्रथम। જજો દાદા. बोलो केदारनाथ की हर हर महादेव। हर हर गंगे हर हर गंगे भगवान की जय।